कि देखें कितना ज़बरदस्त अचार हो चुका है तैयार। ये इंशाल्लाह 1 साल तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और आप वक्फे वक्फे से इसके अंदर चम्मच चलाते रहें तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं अचार की रेसिपी। तो अचार बनाने के लिए यहाँ मैंने 5 किलो का अचार बनाना चाह रही हूँ मैं। तो 5 किलो आम लिया और इसकी मैं कटिंग करवा रही हूँ बाजार से ही। अब ये आम बिल्कुल रेडी है अचार के लिए। तो ये ग्रीन कलर का आम अचार के लिए बिल्कुल परफेक्ट है और देखें इसमें गुठली भी आ चुकी है। तो ये रेडी है। और 5 किलो आम के अचार में कितना तेल डलेगा और कितने मसाले डलेंगे और ये 1 साल तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगा इंशाल्लाह अचार। तो रेसिपी शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें लाल बटन और साथ ही बेल के बटन को क्लिक कर लें ताकि मेरे आने वाली हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो 5 किलो आम के अचार के लिए 2.5 लीटर मैंने ले लिया है सरसों का तेल। खालिस तेल लिया है ये। और यहाँ मैंने लोहे की कढ़ाई ली है, इसे चूल्हे पर रख दिया है। इसके अंदर मैं तमाम सरसों का तेल डालकर इसे मैं पकाऊंगी। चूल्हे की मीडियम फ्लेम रखते हुए इसे मैं पकाऊंगी और उस टाइम तक पकाऊंगी जब तक कि इसमें बबल आना शुरू हो जाएं। और ये 2.5 लीटर तेल 5 किलो अचार के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। उसके अंदर सही तरीके से आ जाएगा। तो तमाम तेल में कढ़ाई में निकाल लूँगी और लोहे की कढ़ाई में पकाएं तो ज़बरदस्त है। तो इतनी देर में तेल पकता है तो मैंने यहाँ जो आम हमने कटिंग करवाए थे इसके इस तरीके से जो ये गुठलियाँ या बीज है इस निकाल लिए हैं और इससे अच्छे से वॉश कर लेंगे, बिल्कुल साफ़ कर लेंगे। देखें इसका कलर कितना अच्छा निकल आया है। इसे और बेहतर तरीके से धोने के लिए इसे मैं निकाल लूँगी दूसरे पतीले में और इस तरीके से मैं पानी से अलग कर लूँगी ताकि ये अच्छे से साफ़ हो जाए। इसकी अच्छी सी सफाई हो गई तो बाद में हमें खाने में मसला नहीं होगा, कोई गंद वगैरह नहीं होगा। तो अच्छे से धुलाई कर लेंगे और इसके बाद मैं इसे खुश्क कर लूँगी। ये देखें इस तरीके से पानी इसका ताकि नीचे नुचड़ जाए और अच्छे से खुश्क हो जाए। तो यहाँ ऑयल मैं आपको दिखाऊँ, ये देखें अच्छे से पक रहा है और इस टाइम में ये बिल्कुल रेडी है ऑयल। इतना ऑयल पकना चाहिए, तकरीबन 8 से 10 मिनट इसे पकाएं और इसके बाद इसका चूल्हा बंद करके इसे ठंडा कर लें। ये ऑयल है और ये ठंडा होने में काफ़ी टाइम लेता है। बेहतर ये है कि आप रात में पकाएं और इसे रात भर ठंडा होने के लिए छोड़ दें या सुबह में पकाएं तो इसे शाम तक ठंडा होने दें। तो यहाँ मैंने ये देखें धूप है। इस टाइम मैंने 1 खाने का चम्मच ले लिया हल्दी पाउडर, 1 खाने का चम्मच ले लिया है नमक। इन दोनों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और आम बिल्कुल ये आम की फाँक बिल्कुल खुश्क हो चुकी है। इस पर मैं तमाम हल्दी और नमक डालकर इसकी मिक्सिंग मैं अच्छे से कर लूँगी। ये देखें इस तरीके से इसकी मिक्सिंग कर लूँगी ताकि इसमें हल्दी और नमक अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसके बाद मैंने ये चरपाई के ऊपर ही इस तरीके से एक कपड़ा लेकर इसके ऊपर डाल दूँगी धूप में। सुबह का टाइम है, ये धूप आ चुकी है और मैं शाम तक इसे छोड़ दूँगी ताकि इसका जो पानी है वो निकल जाए और ये अच्छे से खुश्क हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये वो तमाम मसाले हैं जो कि 5 किलो अचार में इस्तेमाल करूँगी। सबसे पहले यहाँ ले लिया है मेथी दाना मैंने 1 छटाक और कलवंजी भी ले ली है 1 छटाक। और इसके साथ यहाँ मैंने लिया है सूखा धनिया और इसे मैंने पीस लिया है। ये भी लिया है 1 छटाक। देखें दरदरा सा मोटा मोटा है। ये है राई दाना, ये मैंने ली है आधा छटाक। और ये है कुटी हुई लाल मिर्च मैंने ले ली है आधा पाव और सौंफ ले ली है 1 छटाक और इसे अच्छे से साफ़ कर लिया है। ये हल्दी पाउडर मैंने ले लिया है 100 ग्राम और इसके साथ नमक भी तकरीबन मैंने ले लिया है 100 ग्राम। अब मैंने ले लिया है बाउल और इसमें डाल दूँगी कुटी हुई लाल मिर्च, मेथी दाना डाल दूँगी और डाल दूँगी सूखा धनिया पाउडर, सौंफ, कलवंजी डाल दूँगी और इसके साथ ही डाल दूँगी राई दाना और हल्दी डाल दूँगी और इसमें शामिल कर दूँगी नमक शामिल करने के बाद चम्मच की मदद से इन तमाम मसालों की मिक्सिंग मैं अच्छे से कर लूँगी बाउल के अंदर। और मैं यहाँ ले लूँगी आम जो कि मैंने दिन भर धूप में रखे और इसे निकाल लिया पतीले में और इसके ऊपर डालूँगी ये तमाम मसाले इसके ऊपर डालने के बाद फिर से मैं इसकी मिक्सिंग अच्छे से कर लूँगी और इसे निकाल लूँगी मैं जिसमें मैं अचार डालूँगी।
तो मेरे पास ये है एक प्लास्टिक की बर्नी और इसके अंदर मैंने तमाम मसाले के साथ आम का अचार बनाने के लिए इसके अंदर डाल दिए हैं। और अब मैं इसके ऊपर सबसे लास्ट में जो करने वाली हूँ, इसके ऊपर मैं डालूँगी सरसों का तेल, जो कि बिल्कुल ठंडा हो चुका था और मैंने इसे बोतल में निकाल लिया है और अब मैं इसके ऊपर डाल दूँगी। बिल्कुल आराम आराम से डालूँगी ताकि तेल बाहर ना गिरे। ये देखिए अब नीचे इसमें तेल जा रहा है अंदर से। तो अगर आपके पास कोई मिट्टी का बर्तन है या फिर ख़ास तौर पर अचार के लिए होता है मर्तबान, उसमें अचार डाला जाता है, तो वो इस टाइम मेरे पास नहीं है। प्लास्टिक के बर्तन में भी अचार डाला जा सकता है, इससे भी बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। इसमें जो मैं 2.5 लीटर तेल डालूँगी वो इसके लिए परफेक्ट है। अगर तेल हमने इसके बराबर तक डाला तो वो ज़्यादा ओवर हो जाएगा, इसलिए देखिए इतना तेल होना लाजमी है। इतना तेल इसके लिए काफ़ी है। तो इसे मैं धूप में रखूँगी एक हफ़्ता धूप में रखने के बाद ये मैं अचार की कंडीशन आपको दिखाती हूँ। ये देखें तेल इसके ऊपर आ चुका है और आम जो है नीचे चला गया है। ये 2.5 लीटर जो है इसके अंदर मैंने सरसों का तेल डाला था, वो 2.5 लीटर तेल ही ये देखें परफेक्ट था इसके लिए। और 5 किलो आम, और इसमें जो है थोड़ी सी अभी कमी है, थोड़ा सा और अचार गलना है क्योंकि अभी 1 हफ़्ता हुआ है तो काफ़ी जो है इसमें गल भी चुकी हैं अब रेडी। और मसाले के साथ ये देखें कितना ज़बरदस्त रेडी हो चुका है। जैसे ही इसमें अगर हम आम का अचार इस्तेमाल करें और तेल इसमें ज़्यादा हो तो इसके अंदर हम मिर्चें वगैरह या चने वगैरह उबाल कर या गाजर वगैरह लीमू वगैरह कोई भी इसके अंदर डाल सकते हैं, उसका अचार भी तैयार हो जाएगा इसके अंदर। तो मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ प्लेट में। तो ज़बरदस्त आम के अचार की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी, अपना फीडबैक कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर दें। अगर रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो के नीचे दिए हुए लाइक के बटन को ज़रूर क्लिक कर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें लाल बटन और साथ ही बेल के बटन को क्लिक कर लें ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो इसी टाइप की अच्छी अच्छी वीडियोज़ देखने के